नमस्कार गाइस। मार्केट में एक गाड़ी है जिसका नाम है थार। पता नहीं ऐसा क्या है उस गाड़ी में जो लोगों के पास आती है उन्हें बावला कर देती है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, पहले आप देखिए इस वीडियो में। तो गाइस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएं ताकि ये बंदा और इसकी गाड़ी की धरपकड़ तेजी से हो सके। धन्यवाद।